Hello everyone, welcome back to our channel Learn with Nishman. I hope you all are well. Today we are going to start chapter 9, which is of witnesses, right? The very essential evidence under Indian Evidence Act is related to witness. So very important topic, pay your all attention. It comes under this part 3, production and effect of evidences. And today we are going to cover section 118 to 122. Right, bache? Section 118 says that all persons are competent to become witness. Right? Aapka section 118 yehi kehta hai na, who may testify. So, those person whosoever are competent, they can become witness. बट इसमें एक्सेप्शन क्या है बच्चे, दैट पर्सन्स हु डू नॉट अंडरस्टैंड द क्वेश्चन और हु आर नॉट एबल टू गिव रैशनल आंसर, दे कैन नॉट बिकम विटनेस. राइट, जिनको क्वेश्चन ही समझ ना आए, राइट, उनकी अंडरस्टैंडिंग पावर इतनी नहीं है, दे कैन मेक अ रैशनल आंसर, सो दे विल नॉट बी अलाउड टू बिकम अ विटनेस. इवन इफ माइनर is there unsound person or old age person, if they are capable of understanding the question and are able to give rational answer, they will become competent. Right? Ab bache baat aati hai accomplice ki. Dekhiye, accomplice kon hote hain? Indirectly co-accused hote hain. Kya co-accused witness ban sakte hain? Answer is no. Co-accused cannot give evidence against other accused. He cannot become prosecution witness. हम इनको witness नहीं बना सकते. But अगर आपको co-accused को witness बनाना है, co-accused को witness बनाने के लिए what you need to do, उसको accomplice करना पड़ेगा. Accomplice means in order to get prosecution witness, he has to be brought out of trial. आपको उसको trial से लाना पड़ेगा. कैसे? By withdrawing the trial. Either you have to withdraw the trial or you have to grant him pardon. ठीक है, ताकि उसके ऊपर से को एक्यूज्ड का टैग हट जाए. राइट, जैसे को एक्यूज्ड का टैग हट जाएगा, ही विल बिकम एकम्प्लिस. नाउ द एकम्प्लिस विच वॉज अर्लियर को एक्यूज्ड नाउ कैन गिव एविडेंस अगेंस्ट द अदर एक्यूज्ड. राइट, सो को एक्यूज्ड कैन नॉट बिकम प्रोसिक्यूशन विटनेस. ही कैन गिव हिज स्टेटमेंट ओनली when he will become the accomplice. Or accomplice kaise banta hai? By withdrawing the trial or by granting him pardon. Right, bache? Now the question come is what section 119 tells us. Section 119 talks about witnesses which are unable to communicate, you know, communicate verbally, those who cannot speak. So aap kya unko witness bana sakte hain? Dekhiye, if a witness who is dumb and who wrote his statement in his house and then he sent that document or letter to the court, is it allowed? No, it's not allowed. Right, main thing is that witness should be present in court. He has to come in court and say his statement. But how can he will have to come to court and give his evidence. Oral evidence de sakta hai ya fir wo written evidence de sakta hai, but he has to be present in court. That words our section 119 says. Now come to section 120. 120 क्या बात करता है बच्चे? That parties to the civil suit and their wives or husband or wives of person under criminal trial. देखिए, civil suits and criminal suits की बात होती है. Civil suit and criminal suit. यही बात हो रही है. तो इनमें ये कह रहे हैं, अगर पार्टी हस्बैंड या वाइफ की है तो क्या रोल अदर स्पाउस का होता है? इट्स अ डिक्लेरेटरी प्रोविजन. सिविल सूट में क्या बात की गई है? दैट पार्टीज हस्बैंड एंड वाइफ कैन बी विटनेस फॉर और अगेंस्ट. राइट, क्रिमिनल में हम क्या मैटर देखते हैं? दैट दे आर द सेम थिंग. हस्बैंड और वाइफ को सेम माना जाता है इन क्रिमिनल सूट. सेम नजरिए से देखा जाता है इन क्रिमिनल लॉ. हस्बैंड एंड वाइफ आर equal person, they are one if the matter is related to third person. देखिए, अगर matter इन दोनों के ही बीच का होगा, husband and wife का, तब ये एक दूसरे के against witness है. But if against the third person, then husband and wife are treated as one person. But what in civil suit? Civil suit में बात की गई है. देखिए, older days में क्या होता था,
was favorite doctrine that husband and wife were one person in law. Consequently, when one of the spouse was a party to a judicial proceeding, other was supposed to be a party, and therefore he or she was not allowed to appear as a witness for or against. यही होता था, but this section 120 removes this bar, and the husband and wife are now competent witnesses for and against each other in civil suits. Right? They are now, they can become witness for and against the each other. Now, section 122, very very important section. ओके, बहुत अच्छे से सुनेंगे क्या हमारा ये सेक्शन कहता है, इसको समझना है. सेक्शन टॉक्स अबाउट कम्युनिकेशंस ड्यूरिंग मैरिज. ठीक है, इफ देयर इज एनी कम्युनिकेशन दैट टुक प्लेस ड्यूरिंग द मैरिज. ड्यूरिंग मीन्स व्हेन योर मैरिज सबसिस्ट ड्यूरेशन, लाइक मैरिज इस दिन हुई है बच्चे, ये आपका टाइम पीरियड है ड्यूरेशन का, एंड इस दिन आपका डिवोर्स हुआ है. तो इस टाइम पीरियड के बीच में इफ हस्बैंड और वाइफ, किसी की बात हो सकती है, इफ हस्बैंड मेड कम्युनिकेशन टू वाइफ ऑरली और रिटन, देन क्या ड्यूटी बनती है वाइफ की, द अदर स्पाउस की, टू मेंटेन कॉन्फिडेंशियलिटी. दैट्स द स्ट्रेंथ ऑफ द मैरिज, राइट? सो एच अर्लियर सेड टू डब्ल्यू that A is of bad character, right? H ने अपनी वाइफ को ड्यूरिंग द सबसिस्टेंस ऑफ मैरिज एक स्टेटमेंट बोली अगेंस्ट A, दैट ही इज ऑफ बैड करेक्टर. नाउ कैन वाइफ गिव एविडेंस अगेंस्ट हस्बैंड? क्या वो हस्बैंड के अगेंस्ट एविडेंस दे सकती है? नो, शी इज नाउ बैड बाय दिस सेक्शन. शी कैन नॉट मेक एनी स्टेटमेंट और एविडेंस unless husband has given his consent. अगर वो अपनी consent दे देता है, yes you can give your statement, तो वो statement देगी, otherwise she is bad, right? So ये exception दो है section 122 की. देखिए 122 कहता क्या है कि कोई भी communication जो marriage के during बोली गई है, दी गई है by one spouse to the other one, then in any proceeding they cannot say that statement against the third person. But it has exception when husband and wife are divorced. अगर उनमें divorce हो गया, now they can use those communication. And second is if there is criminal proceeding going on. अगर criminal proceeding है, then this privilege not apply. समझ में आ गया? So if proceeding between spouses 122 not apply. अगर दोनों के ही बीच में केस चल रहा है, दोनों के बीच की प्रोसीडिंग्स है, देन दिस विल नॉट अप्लाई. वो भी अपनी बात रखेगा, वो भी अपनी बात रखेगी, राइट? बट इफ प्रोसीडिंग्स बिटवीन स्पाउस एंड थर्ड पर्सन, अगर एक स्पाउस के और किसी थर्ड पर्सन के बीच में प्रोसीडिंग है, देन 120 अप्लाइज. तब वो कोई ऐसी बात नहीं बता सकते जो ड्यूरिंग द सबसिस्टेंस ऑफ मैरिज बोली गई है. सो कम्युनिकेशन मेड ड्यूरिंग मैरिज इज प्रोहिबिटेड. एंड आफ्टर डिवोर्स अगर कोई कम्युनिकेशन दी गई है, मतलब डिवोर्स हो चुका है एंड स्टिल हस्बैंड वाइफ को कुछ बताता है, देन सेक्शन 122 डजंट अप्लाइज, राइट? इट अप्लाइज विद परमिशन. दिस प्रिविलेज कैन बी वेव्ड, राइट? सो इट डजंट मैटर वेदर द मैरिज इज वॉइड और वैलिड. ये क्वेश्चन नहीं उठता है. टेक्निकलिटी शुड नॉट डिफीट पर्पज ऑफ सेक्शन 122. वेरी क्रिटिकल एंड सेंसिटिव सेक्शन of this chapter, and you should understand it clearly. Now I'll give you one case so that आपको अच्छे से समझ में आएगा बच्चे. देखिए हमारा एक केस रहा है MC Varghese versus TJ Poonam. Alright, MC Varghese versus TC Poonam. 1968 का केस था बच्चे. तो इस केस की जो जजमेंट्स आई थी वो क्या थी? द कम्युनिकेशन शुड हैव बीन बिटवीन द स्पाउस ड्यूरिंग द कॉन्टिन्यूएशन ऑफ मैरिज. दस इफ कम्युनिकेशन वॉज मेड आफ्टर मैरिज वॉज डिजॉल्व, देन प्रोटेक्शन ऑफ दिस सेक्शन 122 विल नॉट अप्लाई, राइट? द बार अप्लाईज नॉट ओनली ड्यूरिंग कॉन्टिन्यूएंस ऑफ मैरिज, रादर इवन आफ्टर मैरिज हैज बीन डिजॉल्व. अगर मैरिज डिसॉल्व हो गई तब भी ये बार अप्लाई करेगा. हाउएवर अ थर्ड पर्सन इज नॉट प्रोहिबिटेड अंडर दिस सेक्शन, एंड देयरफॉर इफ अ थर्ड पर्सन कैन प्रूव दैट कम्युनिकेशन बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ, देन प्रोहिबिशन डजंट अप्लाई अपॉन हिम. थर्ड पर्सन के ऊपर ये अप्लाई नहीं करता, इट अप्लाई ओनली ऑन स्पाउसेस,
राइट बच्चे. सो कुछ फैक्ट्स हैं हमारे. वाइफ मैरिड टू एच, एक एग्जाम्पल देखेंगे. वाइफ मैरिड टू एच, डिस्प्यूट हुआ. वाइफ स्टेइंग विद हर फादर, नाउ मैरिज इज स्टिल कॉन्टिन्यूड. हस्बैंड रोट सम लेटर्स टू वाइफ इन विच ही रोट ऑल बैड थिंग्स अबाउट हर फादर. उसके ही फादर के खिलाफ वो लिखता है लेटर में. नाउ वाइफ रीड इट एंड शी पुट देम इन ड्रॉर. नाउ फादर ओपन द ड्रॉर एंड रीड एंड केप्ट यू नो रीडिंग दैट लेटर. ही केप्ट दिस दैट लेटर विद हिम. नाउ फादर विल अप्लाई द सूट. अब फादर ने सूट अप्लाई किया है हस्बैंड के ऊपर फॉर डिफेमेशन का. साफ बात बनती है बच्चे, ये अगेंस्ट द थर्ड पर्सन बात चल रही है, फादर ऑफ डब्ल्यू, और उसने डिफेमेशन का केस अप्लाई किया है. फादर प्रोड्यूस्ड द लेटर ऑफ दोज वाइफ इन द कोर्ट. सो द प्रोहिबिशन इज दैट वाइफ कांट गिव एविडेंस, बट एज अ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस गिवन बाय द फादर इज एडमिसिबल. सो फादर इज अलाउड टू डू दैट. फादर वो लेटर्स शो कर सकता है. हस्बैंड, समझ में आया बच्चे, दिस इज द केस. नाउ फादर कैन यूज दोज लेटर अगेंस्ट द हस्बैंड. अब एक और मैं एग्जाम्पल बताती हूँ. जैसे हस्बैंड है, ही केम टू मीट वाइफ, राइट. हस्बैंड नाउ ही इज इनसाइड द रूम, ही शाउटिंग. फादर लिसन टू ऑल द कन्वर्सेशन एंड ही रिकॉर्डेड इट. नाउ फादर गोज टू कोर्ट विद दिस. ही इज अलाउड, यस ही इज अलाउड. वाइफ कांट बी कॉल्ड टू कॉरोबरेट, वाइफ को नहीं बुला सकते हैं. सो इवन इफ द वाइफ ही वॉलंटरीली गेव लेटर टू हिज टू हर फादर, फादर टुक इट टू द कोर्ट, स्टिल एडमिसिबल. समझ में आ रहे हैं ये एग्जाम्पल. हेयर द थर्ड पर्सन इज इन द पिक्चर. हस्बैंड एंड वाइफ का सिर्फ रोल होगा तो बच्चे ये 120 विल अप्लाई, बट अदरवाइज दे आर फ्री टू टेक एनी स्टेप. दिस इज आवर सेक्शन 118 टू सेक्शन 122. स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो. आई एम गोइंग टू डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन विद यू. Till then, have a good day. Thank you.